विटामिन सी से भरपूर आंवला हर मौसम में लाभदायक होता है। आंवला में विटामिन ए, बी कॉम्प्लेक्स, पोटेशियम, कैल्शियम, मैग्नीशियम, आयरन, एंटीऑक्सीडेंट्स और फाइबर के गुण भी भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं। ये जूस वायरल और बैक्टीरियल इन्फेक्शन से लड़ने में ही नहीं मदद करेगा, बट आपका थायराइड लेवल, कोलेस्ट्रॉल लेवल, बीपी सब कुछ लो कर देगा। मैं ये रेसिपी आप लोगों के साथ आज इसलिए शेयर कर रही हूँ क्योंकि मैंने पिछले 6 महीने से इसे ले रही हूँ और मुझे काफ़ी हद तक फ़ायदा हुआ है। हार्मोनल इम्बैलेंस पे तो ये मैजिक की तरह काम करता है। शरीर में वायरल और इन्फेक्शन से लड़ने में मदद करता है और हमारी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग बनाता है। हो सके तो आप इस जूस का सेवन रोज़ करें कि आपको भरपूर लाभ मिल सके। ये जूस लेने के बाद आप मुझे कमेंट ज़रूर करिएगा कि आपने ये जूस क्यों लिया और इससे आपको क्या बेनिफिट है। वीडियो को लाइक और फॉलो ज़रूर